दोस्तों देखिए क्या हुआ जब एक बड़े से बलून को लेकर उसके अंदर कुछ डेकोरेशन की चीजें भरी गई। तो दोस्तों वैसे इस एक्सपेरिमेंट को किया है द एक्सपेरिमेंट टीवी चैनल वालों ने, तो इसका पूरा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। तो दोस्तों जब इस बड़े से मॉन्स्टर बलून को ट्रैक्टर के मुंह से लगाया जाता है तो ये बलून बहुत ही ज्यादा फूलने लग जाता है दोस्तों, और कुछ ही देर बाद इसकी जब कैपेसिटी खत्म हो जाती है तो ये बहुत ही खतरनाक से ब्लास्ट हो जाता है दोस्तों। और इसके अंदर के डेकोरेशन की चीजें एक बहुत ही अच्छा लुक देती है, जैसा कि आप स्लो मोशन में बिल्कुल ही साफ तरीके से देख सकते हो दोस्तों।